हेलो गाइस, ये मेरा रूबिक्स क्यूब है। मेरे को इतना अनुभव हो चुका है कि इसको मैं 1.5 मिनट के अंदर बना सकता हूँ। अब आपको कोई शक ना हो तो मैं अपने भाई को दे रहा हूँ इसको बिगाड़ने के लिए। इसका पैटर्न पूरा बिगाड़ देगा ऐसे ऐसे करके, फिर मैं आपको बना के दिखाऊंगा। सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसने मेरे को भी क्यूब दिया है कि मैं इसको बिगाड़ूं। तो गाइस, अब मैं इसको ऐसा बिगाड़ूंगा ना कि 3 मिनट से पहले बना ही नहीं सकता। मेरा चैलेंज है, देखो आप। अब बना के दिखा इसको, बना। चैलेंज एक्सेप्टेड। 3, 2, 1, स्टार्ट। गाइस, 1 मिनट हो गया। केवल 20 सेकेंड। Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1। टाइम खत्म। देखते हैं गाइस कितना टाइम लगा। गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें 17 एक्स्ट्रा सेकंड लिए है, तो अब ये चैलेंज हार चुका है। आपने 3 मिनट का बोला था, पता हो तो। कलर वाला 3 मिनट।